कंपनी का कमाल है। कंपनी लोगों ने एसी लगाया, बाहर से वो नहीं पाइप के चूहे ने एकदम बैंड बजा दिया है पूरा का पूरा। देखिए नया ही एसी है वो जनरल का, और जो पाइप कट किया है देख लीजिए, कट करके एकदम ख़त्म कर दिया है। हमने उसमें नया पाइप डाला है, फर्स्ट क्लास। देख रहे हैं।